माशाल्लाह बड़ा ही ज़बरदस्त मौसम है। 2 दिन से तकरीबन बारिश हो रही है। तकरीबन ये बारिश पूरे पाकिस्तान में है। तो 2 दिन से मैंने इनकी वीडियो भी ख़ास नहीं बनाई, फीड वगैरह ही देता रहा हूँ 1-2 मिनट। और यकीन करे ऐसा लगता है कि मुझे पूरा महीना हो गया इनके पास नहीं आए हुए, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है, इनको डेली टाइम नहीं देंगे ना तो फिर आपको बड़ा अजीब लगेगा, यार इनको मैंने अच्छे से टाइम नहीं दिया, इनको खुराक नहीं दी होगी, किसी चीज़ की कमी होगी इनमें। मैं डेली इनको 2 घंटे देता हूँ, 2 से 3 घंटे तो दिल को बड़ी तसल्ली होती है क्योंकि इनको पूरा टाइम देता हूँ। लेकिन कभी क्रिकेट का मैच हो या कोई ऐसा मसला बन जाए तो फिर बड़ा अजीब लगता है कि यार इनकी कोई चीज़ मिस हो गई होगी, इनको ताज़ा पानी नहीं दिया होगा या फिर कोई खुराक वगैरह इनकी कमी रह गई, इनको कोई मेडिसिन नहीं दिया होगा, तो ये बड़ी टेंशन होती है, उलझन सी रहती। तो आज फिर मैंने प्रॉपर टाइम दिया, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें सारे बिल्कुल फिट है, मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। मौसम भी बड़ा प्यारा है, बारिश अभी रुक गई है, कल भी बारिश थी जिसकी वजह से मैंने वीडियो नहीं बनाई। तो आज चले वीडियो भी बनाते हैं, बड़ा मेन टॉपिक है आज, और बाकी माहौल भी दिखाते हैं आपको। जी तो दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो जाते जाते एक प्यारा सा कमेंट लाजमी कर दिया करें, हमारी हौसला अफजाई हो जाती है इससे। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानब। तो दोस्तों, आज का जो मेन टॉपिक है वो है काले चने। काले चने आपने अपने बर्ड्स को, पैरट्स को, जो परिंदे भी आपने रखे हुए हैं वो लाजमी देने हैं। हफ्ते में 2 से 3 मरतबा लाजमी दिया करें, डेली भी दे सकते हैं आप। ये है कि फिर इनकी जो खुराक वगैरह ये थोड़े से तंग आ जाते हैं उससे, तो वो थोड़ा सा कम खाने लग जाते हैं। तो इसमें कैल्शियम की मिकदार काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर आपके परिंदे सोकड़े का शिकार हैं, कमज़ोर हैं, और चोले का मसला है जिसका वो सर से ऐसे हिलता है, बहुत ज़्यादा हिलता है, अपने पाँव पे खड़ा नहीं हो सकता, इस तरह की कोई भी बीमारी अगर आपके बर्ड्स को है तो काले चने लाजमी दिया करें। बहुत ही फ़ायदेमंद और ताकत वाली चीज़ है। मैं तो जैसे ही इनको सेल पे लाया था तो उसी दिन से मैं ये काले चने दे रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आज से कोई परिंदा भी मेरा अभी तक बीमार नहीं हुआ। इससे पहले मैं ऑस्ट्रेलियन और एक कॉकटेल को भी दे रहा था, वो देखें आपके सामने, वो भी कितने शौक से खा रहे हैं। ये इनके बच्चे निकले हुए हैं तो वो फीड भी उनको करवाएंगे तो उनकी भी ऐसे समझें कि नशोनुमा अच्छी होगी, उनके पर वगैरह में मसला नहीं होगा, वो कमज़ोर नहीं होंगे, उनको कोई बीमारी या कोई वायरस अटैक नहीं करेगा। तो ये लाजमी चीज़ें अपने परिंदों को अपने इस डाइट में, इनकी डाइट में लाजमी शामिल करें। और मिकदार का भी सब लोग पूछेंगे कितनी मिकदार में दे सकते हैं। आप ऐसा समझे कि एक बर्ड्स के लिए, एक परिंदे के लिए 10 से 12 या 15 दाने भिगोकर, रात को भिगोकर सुबह इनको दे सकते हैं। सुबह किसी टाइम भी दे सकते हैं, वो अपनी मर्ज़ी के हिसाब से दे सकते हैं। मैं तो दोपहर को या असर टाइम देता हूँ, उसके बाद फिर मैं थोड़ी बहुत जो फीड वगैरह इनकी होती है, सूरजमुखी या कुछ वगैरह, वो साथ में दे देता हूँ। बस इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं देता। बड़ी बेहतरीन ग़िज़ा है ये, ताकत वाली चीज़ें। आप ख़ुद भी इनसे 2-4 दाने खा सकते हैं, और इनका साफ़ सुथरा पानी जो है ख़ुद भी पी सकते हैं और परिंदों के भी डाल सकते हैं, वो भी ताकत से भरपूर हैं, क्योंकि इन्हीं का पानी होता है, वो आप परिंदों को भी दे सकते हैं। शर्त यह है कि अच्छे तरीके से साफ़ किया हुआ हो। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी वीडियो, कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अगर आपका कोई सवाल हो तो उसके बारे में बताएं, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो आपके किसी भी सवाल के, आपके बर्ड्स को कोई मसला हो तो उस पर बना सकूं। तो कमेंट्स एक लाजमी प्यारा सा छोड़ के जाइएगा। आपकी मोहब्बत का बहुत ज़्यादा शुक्रिया, हमारी हौसला अफजाई हो जाती है कमेंट से। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। कैसी लगी दोस्तों आपको वीडियो? जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। बहुत शुक्रिया सब दोस्तों का।